एक बार गधी ने पूछा कि ओ गधे इसक करता है, मैं जानू पक्का तू मुझको घूरे मुझ पे मरता है। तो गधी को मैंने लॉटरी बोला मेरी जानम, तू एक हुक्म देकर वो मैं तेरे मर जाऊं हरदम। तो गधी बोली नहीं मैं पहले बायोडाटा लूंगी, हाँ करूंगी उस पर पहले लाइन क्लियर दूंगी। तो गधी बोला बायोडाटा है तो मेरा ऐसा, फट जाएगी बड़ों बड़ों के आइटम बम के जैसा। मैं पाया जाता चढ़ा हूँ हर मैदानों के अंदर, साथ पार्लियामेंट में सीट पे बैठा ऊपर। IAS भी मैं हूँ आज का IPS भी मैं हूँ, देश चलाता हूँ मराठियों का सर्कस भी मैं हूँ। मिली जुली सरकार बनाता और पदों को लेकर, झाड़ लगती झगड़ा करता आपस में रो रो कर। पार्टी को डिक्लेयर करता पर बाय गॉड कॉन्स्टिट्यूशन की कसम मैं तुझ पे मरता। तो गधी ने दी एक बड़ा स्माइल पूरी यूं बनाकर, हनीमून मनाएंगे इंडिया गेट पर जाकर। और मेरे जवानों को देंगे सैल्यूट जो आंख मूंद कर कट गए, समाज की आबादी से छट गए। फिर मैं भी कट लूंगी हाई कमानी ऑडिटोरियम को, बस जो भी कर लेना राष्ट्रपति के राष्ट्र भवन होकर। हेल्थ की थोड़ी सोच जरा तू कैलोरी तो ले आ, आजादी की मेमोरी तो ले आ। मुल्क की ले ली भैया बादल बेली भैया, वो देखो नेशनलिटी चीखती मरी भैया, मुल्क की ले ली भैया है। ओ हरी अब जल्दी करो, तुम हमेशा लेट करती हो, कितना मेकअप करोगी? मैं हमेशा लेट नहीं करती हूँ, जैसे लगता है तुम लोग तो कभी लेट करती ही नहीं हो। अरे ये तो बताओ इसके एक्टर कौन है? इसके एक्टर नसरुद्दीन शाह, ये बहुत ही अच्छे एक्टर है। नसरुद्दीन शाह, वाह मैं तो इनकी बहुत बड़ी फैन हूँ। चलो नाटक देखते हैं। बताओ आज तुम डिनर में क्या खाओगी? मैं सोच रही हूँ डिनर में आज तो 5 स्टार होटल में एक सीट बुक करवा दो। नई सीट बुक करवा दिया, चलो अब ड्रामा देखते हैं। ठीक है चलो ड्रामा देखते हैं। अरे रू फूल मत जल्दी चलो, ड्रामा स्टार्ट होने वाला है। तुम भी कितना टाइम लगाती हो, तो फर्स्ट टाइम ड्रामा देखने आए हो। अरे जल्दी चलो, अरे बहुत इंटरेस्टिंग ड्रामा, जल्दी चलो। अरे आज की डायरेक्टर कौन है, आज की हीरोइन कौन है? अरे डायरेक्टर कोई भी हो, हीरोइन कोई भी हो, हमें उससे क्या, हमें तो बस ड्रामा देखने से मतलब है। मजा आ गया। अरे फूलमती देखो हमारे सर भी आए हुए हैं, तो बहुत अच्छी बात है। हेलो हाँ। अरे फूलमती देखो हमारे सर भी आए हुए हैं। बाद में बात करते हैं। तो अच्छी बात है। कितना फनी नाटक है। बहुत बता रहे, बहुत सर मैं आपकी ऑफिस की स्टाफ हूँ। ठीक है नाटक देखो अभी। अच्छी You stupid, ये तुमने क्या कर दिया? तुमने नाटक देखने आते क्यों हो? प्लीज सर मुझे माफ कर दीजिए, मुझसे गलती हो गई। Stupid। प्लीज सर। ओके सुनो मेरा सर ने तो मुझे ऑफिस से निकाल दिया, अब क्या होगा मेरा? माफी वाला सर। अरे टेंशन कैसे नहीं लो, सर ने तो ऑफिस से निकाल दिया, अब क्या होगा मेरा? हे भगवान, अब मैं क्या करूँगा, क्या होगा? हे भगवान, अरे क्या खाना खाऊंगी? यहाँ पे मेरे टेंशन के मारे सर फटा जा रहा है, तुमको खाना का पड़ा है। हे भगवान, अब क्या होगा सर? एक काम करता हूँ, मैं कल सर के ऑफिस जाऊँगा, सर से मैं माफी मांगू, शायद सर मेरी बातों को समझे। ठीक है कल मैं सर के ऑफिस जाऊँगा। ठीक है आपके खाना चेयर रखो ताकि वहाँ उसके पीछे टेबल पे। हे भगवान, लेट हो गया, ये मैं क्या कर दिया? समझ में आ रहा है यार। बाल का खुल जाता है इतना में घुमा। अच्छा बात है।
चीख इन्वॉल्व हो जाएगी और आगे चली जाएगी। सर प्लीज मुझे माफ कर दो। ओके ओके जाओ तो अपना काम करो, मुझे भी अपना काम करने दो। आइए आप मुझे मत करना, जाओ यहाँ से, मुझे अपना काम करने दो। हे भगवान, सर ने तो मुझे माफ कर दिया, क्या पता सर ने, लेकिन सर ने माफ किया तो फिर इतना डांट के क्यों बोले। एक काम करता हूँ, मैं सर के घर पे जाऊंगा, शायद वहाँ पे मैम भी होगी, मेरी फीलिंग्स को समझेगी। हाँ चलो कर लेते हैं अब। ये लो चाय लो, स्नैक्स लो। पता है एक बार ना तुम ये बताओ कि वो कौन सी जगह जहाँ हम जाते इंग्लिश में है मगर आते हिंदी में है। वो तो मुझे नहीं मालूम, तुम बताओ। गोवा जाते वाह सो फनी, इतना फनी है ना। यस सो इंटरेस्टिंग। अब क्या करें? टिक टॉक टिक टॉक। अरे अभी कौन आ गया? अरे देखो आपके ऑफिस के स्टाफ आई है। गुड मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग मैम। गुड मॉर्निंग सर। मैं आपसे परसों के लिए माफ़ी मांगने के लिए आया हूँ सर, प्लीज़ सर मुझे माफ़ कर दीजिए। मैम सर को समझाइए ना जो मुझे माफ़ कर दे, मुझे नहीं पता था कि वो ठीक कहाँ से इन्वॉल्व हो जाएगी। प्लीज़ मैम आप सर को समझाइए। ओके मैं समझ। ओके अच्छी ये तुमने क्या कर दिया? मैंने तुम्हें माफ कर दिया, तुम वापस क्या किया है? तुम जाओ यहाँ से, अगर तुम मेरे सामने आई तो मैं तुम्हें ऑफिस से निकाल दूंगा। जाओ यहाँ से। अब मेरा क्या होगा? सर ने तो ऑफिस से भी निकाल दिया है। भगवान, अरे तुमने उसे ऐसा क्यों कहा? अरे मैं तो बस उसे डरा रहा था। आज मेरे ऑफिस में आके मुझे तंग करा था, ना जाने कल बाथरूम तक आ जाए। कुछ भी। चलो घर का सुन। हे भगवान, अब मैं घर जाऊंगा तो फूलमती को क्या बोलूंगा जो सर मुझे ऑफिस से निकाल दिए? अब मेरा क्या होगा? मैं क्या बोलूंगा फूलमती को जो मुझे घर से निकाल दिए? फूलमती, फूलमती। हाँ आई। एक गिलास पानी तो लेके आना। आ रही हूँ। हे भगवान, अब मैं क्या बोलूंगा फूलमती को? हे भगवान, ये क्या होगा? मुझे पता था आपको ना सर माफ कर। अरे सर माफ क्या के सर तो और गुस्सा आ गया, मुझे ऑफिस से निकाल के। पता है जब मैं सर के ऑफिस गया था तो सर से माफी मांगने के लिए सर ने तो मुझे माफ कर दिया, लेकिन मैं सर थोड़ा डांटा। मुझे लगा कि सर ने मुझे माफ कर दिया। अच्छा इतना टेंशन मत लीजिए, कुछ नहीं होगा, सर से जाके फिर से माफ कर दीजिए। अरे क्या फिर से माफी मांगू? मैंने सर के घर पे भी गया था, वहाँ पे मैम से सर के सबसे माफी मांगा, लेकिन पता नहीं वो चीख फिर हुई वहाँ पे इन्वॉल्व कैसे हो गया। मैंने मैम और सर दोनों पे चीख दिया, मेरा क्या होगा? अच्छा टेंशन मत लीजिए, मैं खाना ला दे रही हूँ। अरे कैसे टेंशन नहीं लूं? हे भगवान, अब क्या होगा? मेरा कैसे चलेगा मेरा परिवार? अब मैं क्या करूंगा? खाना तो खा लीजिए, उठिए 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 ना, खाना तो खा लीजिए। आपको क्या हो गया? उठिए उठिए ना। जिंदा है तो जिंदगी की जीत पे यकीन कर, अगर कहीं है स्वर्ग तो उतार ला जमीन पर। तो जिंदा है तो जिंदगी की जीत पे यकीन कर, अगर कहीं है स्वर्ग तो उतार ला जमीन पर। गम के 4 दिन सितम के 4 दिन, गम के 4 दिन सितम के 4 दिन जाएंगे गुजर गुजर गए हजार दिन, दिन जाएंगे गुजर गुजर गए हजार दिन। तू जिंदा है तो जिंदा है तो जिंदा है।